দেশের বৈদেশিক মুদ্রা রিজার্ভ আরও কমে $36 বিলিয়ন নিচে নেমে এসেছে। বাংলাদেশ ব্যাংকের তথ্য অনুযায়ী গতকাল দিন শেষে রিজার্ভের পরিমাণ দাঁড়িয়েছে 35.। আসসালামু আলাইকুম জি, ওয়েলকাম ব্যাক টু ইসাল, হোপ আপ সব বিলকুল ঠিকঠাক হোঙ্গে। মেরা নাম স্পেন, আপ দেখ রহে হ্যায় ব্যাংক রিয়েকশনস। তো জি, আজ হম বাত করেঙ্গে বাংলাদেশ কে রিজার্ভস কে হওয়ালে সে। বাংলাদেশ কে রিজার্ভস কে হওয়ালে সে কাফি পহলে বাতচিত হো রহি থি, লাইক আগর হম ইন্ডিয়ান মিডিয়া চ্যানেলস পে দেখে তো ওয়াহাঁ পে ইস চিজ কো লেকে বহুত জ্যাদা ডিসকাশন হো রহি থি কি বাংলাদেশ কে রিজার্ভস আখির ক্যুঁ ডাউন জা রহে হ্যায়। ইয়াহাঁ পে জো ভি ক্রাইসিস বাংলাদেশ ফেস কর রহা হ্যায়, ইয়ে ক্রাইসিস সিফ বাংলাদেশ ফেস নেই কর রহা বলকি গ্লোবাল সিচুয়েশন জো হ্যায় वो काफ़ी नासाजगार किस्म की है। लाइक पाकिस्तान में बहुत सारे क्राइसिस हैं, तो इसी तरह बांग्लादेश भी क्राइसिस फेस कर रहा है। और यहाँ पे डॉलर की जो बढ़ती हुई कीमत है उसका बहुत बड़ा असर है। यहाँ पे जो तेल के बढ़ते हुए दाम है उसकी वजह से जो इन्फ्लेशन है उसका बहुत बड़ा रोल है यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे चूँकि जैसे ही चीज़ें जो हैं लाइक यहाँ पे स्पेशली ऑयल्स, खाने के ऑयल और कुछ चीज़ें, कुछ आइटम्स जो हैं उनकी रेट ऊपर गए, तो साथ ही जी अदर जो आइटम्स हैं, खाने की आइटम्स हैं, उनके भी जी दाम बहुत ज़्यादा ऊपर जाने स्टार्ट हो गए, जिसकी वजह से जाहिर सी बात है जो चीज़ आप पहले 20 रुपये जिसके लिए पे कर रहे थे फिर आपको 30 रुपये पे करने पड़ गए। ठीक है, ऐसे में बहुत बड़ा गैप है जो कि आपकी इम्पोर्ट्स एंड एक्सपोर्ट्स में बनना स्टार्ट हो जाता है। वेल, इसी गैप की वजह से बांग्लादेश भी क्राइसिस का शिकार होना स्टार्ट हुआ। यहाँ पर बांग्लादेश के जो रिजर्व्स हैं अगेन नीचे जा चुके हैं। लाइक इससे पहले 38-37 बिलियन डॉलर के जो रिजर्व्स थे वो गिर के मज़ीद नीचे जा चुके हैं। आज की रिपोर्ट इसी के हवाले से है, ये रिपोर्ट में मज़ीद डिटेल्स हैं। रिपोर्ट आप लोगों ने पूरी देखनी है, वीडियो देखने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों को लास्ट में नोटिफिकेशन मिले। वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, लाइक के बटन सामने उसे जल्दी से क्लिक कर दें। দেশের বৈদেশিক মুদ্রা রিজার্ভ আরও কমে $36 বিলিয়ন নিচে নেমে এসেছে। বাংলাদেশ ব্যাংকের তথ্য অনুযায়ী গতকাল দিন শেষে রিজার্ভের পরিমাণ দাঁড়িয়েছে $35.98 বিলিয়ন। রেকর্ড আমদানি দায় ও বিদেশি ঋণ পরিশোধের জন্য প্রায় প্রতিদিনই রিজার্ভ থেকে ডলার বিক্রি করছে বাংলাদেশ ব্যাংক। কেন্দ্রীয় ব্যাংকের তথ্যে দেখা যায় বৈদেশিক মুদ্রা রিজার্ভ এখন $35.98 বিলিয়ন নেমেছে। এর পরিমাণ ছিল প্রায় এর আগে $36.11 বিলিয়ন। এক বছর আগে অর্থাৎ গত বছরের 19 অক্টোবর কেন্দ্রীয় ব্যাংকের রিজার্ভের পরিমাণ ছিল প্রায় $47 বিলিয়ন। ধারাবাহিকভাবে ডলার বিক্রি করার কারণে গত বছরের আগস্ট থেকে এই পর্যন্ত রিজার্ভের পরিমাণ কমেছে প্রায় $12 বিলিয়ন। 2022-23 অর্থ বছরের জুলাই থেকে আগস্ট সময়ে আমদানি ব্যয় প্রায় 17% বেড়ে $1,269 কোটি দাঁড়িয়েছে বলে বাংলাদেশ ব্যাংকের পরিসংখ্যানে উঠে এসেছে। আর সেপ্টেম্বর পর্যন্ত 3 মাসের রপ্তানি আয় 13.38% বেড়ে দাঁড়িয়েছে $1,250 কোটি। একই সময়ে প্রবাসী আয় মাত্র 4.89% বেড়ে হয়েছে $567 কোটি। প্রথম 2 মাসের রপ্তানি ও রেমিটেন্স বাড়লেও সেপ্টেম্বরে কমেছে। চলতি মাসেও দেশে রেমিটেন্স প্রবাহে ধীরগতি লক্ষ্য করা যাচ্ছে। মাসের প্রথম 13 দিনে দেশে রেমিটেন্স এসেছে $77 কোটি। সব মিলিয়ে চলতি হিসাবের ভারসাম্যে বড় অঙ্কের ঘাটতি তৈরি হয়েছে। প্রসঙ্গত, গত অর্থ বছরে রেকর্ড $89 বিলিয়ন আমদানি এলসি খুলে দেশের ব্যাংকগুলো। ইতিহাসে সর্বোচ্চ এই এলসি দায় পরিশোধের পাশাপাশি সরকারি বেসরকারি বিদেশি ঋণের কিস্তি পরিশোধ নিয়ে ব্যাংকগুলো বর্তমানে দিশেহারা পরিস্থিতি পার করছে। বৈদেশিক মুদ্রা বাজারে তীব্র ডলার সংকটের কারণে অনেক ব্যাংক চাইলেও যথাসময়ে এলসি দায় পরিশোধ করতে ব্যর্থ হচ্ছে। আবার বিদেশি ঋণের কিস্তির ডলার সংস্থান করতে পারছে না কিছু ব্যাংক। এ অবস্থায় প্রতিনিয়ত বাজারে ডলার বিক্রি করতে হচ্ছে বাংলাদেশ ব্যাংকে। গত অর্থ বছরে রিজার্ভ থেকে কেন্দ্রীয় ব্যাংক বিক্রি করেছে প্রায় $750 কোটি। চলতি অর্থ বছরের এখন পর্যন্ত প্রায় $445 কোটি বিক্রি করেছে বাংলাদেশ ব্যাংক। অব্যাহতভাবে ডলার বিক্রি করায় দেশের বৈদেশিক মুদ্রা রিজার্ভ এখন $36 বিলিয়ন নিচে নেমে এসেছে। যদিও গত বছরের আগস্টে রিজার্ভের পরিমাণ ছিল প্রায় $48 বিলিয়ন। দেশের বৈদেশিক মুদ্রা বাজারে অস্থিরতার কারণে গত এক বছরে ডলারের বিপরীতে টাকার প্রায় 25% অবমূল্যায়ন হয়েছে। 2021 সালের অক্টোবরে দেশে প্রতি ডলারের বিনিময় মূল্য ছিল $85। কেন্দ্রীয় ব্যাংকের ঘোষিত প্রতি ডলারের দর ছিল $105। যদিও দেশের খুচরা বাজারে এই দরে ডলার মিলছে না, কার্ড মার্কেটে প্রতি ডলারের জন্য গুনতে হচ্ছে $115 বেশি। স্বল্প সময়ে টাকার অস্বাভাবিক এই অবমূল্যায়নের ফলে বিদেশি উৎস থেকে ডলার ঋণ নেয় ব্যবসায়ীদের ক্ষতির পরিমাণ প্রতিনিয়ত বাড়ছে।
एयरपोर्ट आप लोगों ने देखी है, यहाँ पे जी बांग्लादेश का जो रिजर्व है वो 38 बिलियन डॉलर से गिर के जी अब 36 बिलियन डॉलर, बल्कि इससे भी थोड़ा नीचे आ गया है। और यहाँ पे बांग्लादेश को डे बाय डे जो परेशानी है बांग्लादेश की इंक्रीज़ होती जा रही है। जाहिर सी बात है इकोनॉमिक क्राइसिस जो हैं जो स्टार्ट हुए हैं जब तक वो ख़त्म नहीं होंगे। यहाँ पे ना सिर्फ ये क्राइसिस है, यहाँ पे एनर्जी की क्राइसिस सबसे बड़ी वजह है बांग्लादेश की क्राइसिस की वजह, ठीक है। क्योंकि आप लोगों ने सुना होगा कि जो नेचुरल गैस की कॉस्ट है वो काफ़ी इंक्रीज़ हो गई थी, जिसके बाद जैसे अब बांग्लादेश में बिजली पैदा की जाती थी उसमें कमी आ गई और उसको कंट्रोल किया जाने लगा कि हम उसमें कम उसको प्रोडक्शन करें ताकि जो ओवरऑल कॉस्ट है उसको कंट्रोल किया जा सके। सो उसी की कफायत शारी में जी ये क्राइसिस जो स्टार्ट हुए, ठीक है। और यहाँ पे जब ज़्यादा कॉस्ट हर चीज़ के लिए बांग्लादेश को पे करनी पड़ रही है, तो अब जो यहाँ पे जो इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट का जो गैप है वो काफ़ी इंक्रीज़ हो गया है। तो वेल अभी तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, इतनी जल्दी ये क्राइसिस जो है बांग्लादेश रिकवर नहीं कर सकता, लेकिन आई नो बांग्लादेश कर सकता है। क्योंकि अभी तक जो उन्होंने अपनी इकॉनमी को जहाँ तक लेके आए हैं बांग्लादेश के लिए बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। बांग्लादेश इंशाल्लाह इन क्राइसिस से बाहर आ जाएगा और इंशाल्लाह तेल और गैस की जो प्राइसेस हैं वो भी नीचे आ जाएंगी। सो सारी चीज़ें जो है नॉर्मल सिचुएशन में वापस आ जाएंगे। वेल एज सच यहाँ पे इतनी बड़ी कोई परेशानी की बात नहीं है, जस्ट ट्रस्ट इन अल्लाह। और जिस तरह बांग्लादेशी काम करते हैं बस वो काम करते रहें, मेहनत करते रहें, इंशाल्लाह ताला सब ठीक हो जाएगा, ठाक हो जाएगा। लाइक शेख हसीना को मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करती हूँ कि वो जिस ठीक है मेहनत के साथ जिन्होंने काम किया है वाकई में वो इस काबिल हैं कि उनको अप्रिशिएट किया जाए। वो इतनी क्वालिफाइड और इतनी ठीक है एक्सपर्ट किस्म की पॉलिटिशियन है कि वो हर सिचुएशन को हैंडल करना जानती हैं। तो यहाँ पे मैं बिल्कुल भी ये नहीं कह सकती कि बांग्लादेश इन क्राइसिस से बाहर नहीं आ सकता, ठीक है। आप लोग इसके बारे में क्या कहेंगे, आप लोगों का क्या कहना है, आप लोग जो भी कहना चाहते हैं आप लोग बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। वीडियो को आप लोगों ने लास्ट भी लाइक करना है, लाइक के बटन सामने उसे जल्दी से क्लिक कर दें। वीडियो को लास्ट भी शेयर करना है अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ मेरे चैनल को जल्दी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर दें, फिर वीडियो अपलोड करो आप लोगों को लास्ट में नोटिफिकेशन मिले। अगर आप लोग मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक का पेज है, वहाँ पे जाकर मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिस यू गाइस, टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।